भोजन करते समय भूल कर भी ना करें ये 5 गलतियां। जी हाँ दोस्तों, जो व्यक्ति भोजन करते समय ये 5 गलतियां करता है उसे जीवन में कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। आइए जानते हैं कि कौन कौन सी गलतियां हमें नहीं करनी चाहिए। लेकिन उससे पहले हे माता अन्नपूर्णा, जो भी कोई वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करे उसके घर अन्न धन की कमी ना होने देना। नंबर 1, अगर भोजन में बाल निकल आए तो उस भोजन को त्याग देना चाहिए। ऐसा भोजन करना अपवित्र माना जाता है और यह आपके घर में दरिद्रता का कारण बन सकता है। नंबर 2, जब भी आप भोजन करने बैठें तो मौन धारण करें। शांत मन से भोजन करना हमारे स्वास्थ्य और मानसिक शांति दोनों के लिए लाभकारी होता है। नंबर 3, भोजन करते समय नखरे न करें, खाने में कमियां न निकालें। जो भी भोजन बना हो उसे पूर्ण श्रद्धा और कृतज्ञता के साथ स्वीकार करें। यही